الصلاة والتسليم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابهم الأكرمين أجمعين وعلى ما أحبهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين وقال تعالى لا أقسم بذات البلد فأنت حل بهذا البلد صدق الله مولانا العظيم بلغنا رسوله الأمين الكريم وقال تبارك وتعالى في شأن حبيبه وعظمته في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل صدقاتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم معدل محمد عمر سلام سلام سابقا صدر مسجد هذا باب المصلي باب ريان اور مسجد کے امام فیصل صاحب اور دیگر عزیز اقارب عزیز سننے والے تمثیل نوجوان ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ سبحانہ وتعالی کا بے انتہا فضل کرم ہے کہ اس نے ہم کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بابرکت میں پیدا فرمایا ایک تو یہ کرم ہو گیا کہ اس نے ہم کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا دوسرا کروڑوں احسان شکر مولا نے کہ اس نے ہماری پیدائش اسلامی گھرانوں میں فرمائی دینی گھرانوں میں فرمائی اگر وہ چاہتا تو کہیں اور بھی ہماری پیدائش کر سکتا تھا لیکن مولا نے یہ ہم پر کرم فرما دیا کہ ہم کو دینی گھرانوں میں پیدا فرما دیا پھر دینی گھرانوں میں پیدا فرمانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سعادت عطا فرما دی کہ ہم کو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مولود منانے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں جمع جمع ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمایا یہ کرم بالائے کرم ہے مولا کا کہ اس نے ہم کو ایسے معاملات کے لیے چن لیا جن کی ہم چاہ کر بھی تمنا نہیں کر سکتے اللہ تعالیٰ نے ایسا مقام ہم کو عطا کر دیا آج ہم یہاں پر جو جمع ہیں یقیناً یہ ہمارا جمع ہونا کوئی معمولی جمع ہونا نہیں یہ اللہ تعالیٰ کا قسم کی راہ ہے گویا کہ جس طرح اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا یقیناً ہم نے مؤمنین پر احسان کر دیا کہ ہم نے اپنا محبوب کو عطا کر دیا اللہ تعالیٰ کا جو محبوب ہے وہی ہمارا مہمان ہے تو آپ غور کریں کہ ہم کسی اور کے ذکر میں نہیں بیٹھے ہیں بلکہ اللہ کے محبوب کے ذکر میں بیٹھے ہیں حضرت قائم کے جامع نظام علیہ رحمہ امام اکبر اللہ فاروقی فضیلت علیہ رحمت و رضوان اپنی کتاب امام انوار احمدی میں فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہاں پر انبیاء علیہ السلام کا ذکر ہوتا ہے وہ ایک طرح کی عبادت ہے
इबादत की कई किस्में हैं। फरमाते हैं कि उन्हीं इबादत के किस्मों में से एक किस्म अंबिया अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करना है। फिर फरमाते हैं कि जहां पर औलिया उकराम अल्लाह ताला के महबूब का जिक्र किया जाता है, फरमाते हैं कि वो सदका है। फिर फरमाते हैं कि यहां पर मौत का जिक्र किया जाता है, वो तुम्हारे लिए कब्र के अज़ाब की तख़्सीब का सबब है। तो अब हम नमा हुए हैं, यकीनन अंबिया का जिक्र इबादत है, लेकिन हम जो जमा हुए हैं वो अंबिया अलैहिस्सलाम के सुल्तान के जिक्र में शामिल जमा हुए हैं। अल्लाह सुभान व तआला ने जिनको अपना महबूब फरमाया है, जिनको अल्लाह से अल्लाह हबीब फरमाया है, जिनको तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम आने की खुशखबरी दिए हैं, हत्ता कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जिनका नाम मुबारक बता दिया है, ऐसी ज़ात मुबारक की याद में आपके जिक्र में हम यहाँ जमा हुए हैं। तो आप गौर फिक्र करें कि किस तरह अल्लाह ताला ने हमको चुन लिया है और हम इसमें बैठे हुए हैं। हमारा बैठना बेकार नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला की इबादत में जिंदा है, गोया कि हम अल्लाह ताला के जिक्र में बैठे हुए हैं। यकीनन हर एक को बोलना नहीं आता, यकीनन हर एक को मालूम नहीं है, लेकिन सुनना भी यहाँ सबकी इबादत है, बोलना तो इबादत है। फरमाया कि जिस तरह आप सुनते हैं कि कुरान मजीद पढ़ना तो सवाब है, कुरान मजीद पढ़ना जिक्र है, लेकिन कुरान का सुनना भी जिक्र है। वहाँ कुरान का सुनना जिक्र था, कुरान का पढ़ना जिक्र था, यहाँ पे कुरान वाले का सुनना जिक्र है, कुरान वाले का बोलना जिक्र है। इसीलिए फरमाया कि ये कोई मामूली इबादत नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला की खास इबादत है। अल्लाह ताला ने कलाम पाक में इरशाद फरमाया, अल्लाह को कसम की बात फरमाया कि कसम है शहर मक्का की। आप गौर करें, किसी ने यहाँ पर कह दिया कि यकीनन हो सकता है कि ये कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने शहर मक्का की कसम क्यों याद फरमाई, तो ये बताया जा सकता है, ये ख्याल और गुमान आ सकता है कि यकीनन मक्का की कसम खाने का अल्लाह सुभान व तआला ने जो इरादा फरमाया है, उसकी वजह ये हो कि वो रूहानियत का अजीम मरकज, इस वजह से अल्लाह ताला ने उसकी कसम याद फरमाई है। लेकिन फिर ये भी ख्याल आता है कि हो सकता है कि वो काबतुल्लाह शरीफ है, वहां पर हजरत अस्वद है, अल्लाह ताला ने इसलिए उसकी याद फरमाया, उसके कसम को याद फरमाया हो। लेकिन फिर उसके बाद ये भी हम ख्याल कर सकते हैं कि वो वहां पर महान इब्राहिम है, हदीम काबा है, सफा मरवा है, दीगर अल्लाह ताला की कुदरत की अजीम निशानियां वहां पर है। हो सकता है कि अल्लाह ताला इस वजह से उसकी कसम खाया हो, लेकिन बताया गया कि तमाम चीजों की अजमत, तमाम चीजों का मामला अपनी जगह है, अल्लाह ताला ने उस जगह की कसम को याद फरमाया है, तो सिर्फ इसीलिए कि अल्लाह ताला ने उस मक्का शहर में अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का सआदत को फरमाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी का एक हिस्सा मक्का में गुजारा, इस वजह से अल्लाह ताला ने उस शहर की कसम को याद फरमाया। जहां पर रह रहे हैं, जहां पर हुजूर का कलम है, वो मुकाम कसम अल्लाह ताला याद फरमा रहा है। अब आप गौर करें कि यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर कैसा होगा कि अल्लाह ताला जहां पर आप पैदा हुए वो शहर की कसम खा रहा है, जिस शहर से आप हटकर दूसरे मुकाम पर गए वहां पर आपको इख्लास फरमा रहा है। गोया कि अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत को देखते हैं, आला फरमा रहा है। फिर फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत व सआदत हजरत सैयदना अमर बिन खुतैबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि मेरे वालिद महतरम से मैंने सुना। मेरे वालिद महतरम कोई आम इंसान ना थे, बल्कि फरमाते हैं कि वो अपने वक्त इल्म में एक अजीम ज़र्र में आते थे, बेइंतहा उनसे आला थे, उनके वैसा उनके जैसा कोई नहीं मिला था।
جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے آثار قریب تھی, اللہ تعالی نے ملائکہ کو حکم فرمایا کہ جنت کے تمام دروازوں کو کھول دیا تھا. یہ فرماتے ہیں کہ پھر حکم فرمایا کہ آسمان کے تمام دروازوں کو کھول دیا تھا. پھر فرماتے ہیں کہ جب تمام آسمان کے دروازے کھول دیے گئے, جنت کے دروازے کھول دیے گئے, اب ملائکہ کو حکم فرمایا کہ اب تم زمین پر چلے جاؤ, زمین پر حاضر ہو جاؤ. فرماتے ہیں کہ تمام فرشتے زمین پر حاضر ہو گئے, آسمان والے اور تمام فرشتے زمین والے فرشتوں کو ایک دوسرے سے مبارکباد دینے لگے, کہنے لگے کہ قریب ہے, مبارک ہو, قریب ہے, اب وہ اللہ تعالیٰ کا محبوب پیدا ہونے والا ہے, ان کی ولادت میں بشارت ہونے والی ہے. فرماتے ہیں کہ جیسے فرشتے آ گئے, حضرت عمر بن خلیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان کے والد کے پاس آیا کہ اس کے بعد اللہ تعالیٰ شیطان کو 70 بیڑیوں میں جھلو دیا گیا اور سبز سمندر میں اس کو منہ کے بل ڈبو دیا گیا. پھر فرماتے ہیں کہ جتنے شیاطین تھے, جتنے سرکش جن تھے, تمام کو بیڑیوں میں جلو کر دیا گیا. پھر فرماتے ہیں کہ اس نے سورج کو ایک عظیم روشنی عطا کی. پھر فرماتے ہیں کہ اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی فضا میں 70,000 نور ٹھہرایا اور یہ حکم فرمایا کہ تم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے سعادت کے انتظار میں یہاں کھڑے رہو. پھر فرماتے ہیں اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ فیصلہ فرمایا کہ اس دن جس دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کا سعادت ہونے والی ہے, اللہ تعالیٰ نے فیصلہ فرما دیا کہ جتنی خواتین ہوگی تمام پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ لڑکا ہی کر دے گا. پھر فرماتے ہیں اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جنت میں ہر آسمان پر ایک ایک زمرد اور ایک ایک ہیرے کا روشنی والا سکون قائم کر پائے گا. ہر آسمان پر دو سکون قائم کیے گئے جو بلے لگائے گئے. فرماتے ہیں کہ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بعد حضرت آسیہ حضرت مریم کو بھیجا گیا, حتیٰ کہ حضرت حواء علیہ السلام کو بھی بھیجا گیا. فرماتی ہیں حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ جس وقت میری ولادت پر میرے پاس میرے فرزند ارجمند کی ولادت کا سعادت ہونے والی تھی, تو میں نے دیکھا کہ میرے گھر میں بے انتہا اعلیٰ حضرت اونچے قد والے تین عورتوں کو میں نے دیکھا. فرماتی ہیں کہ جس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرے شکم مبارک میں آئے, اس وقت سے میری زندگی کا معاملہ بالکل الگ ہو گیا. فرماتی ہیں کہ جہاں پر جاتی ہوں جو کوئی پتھر اگر میرے پیر کے نیچے آ جاتا تو بجائے پتھر کے وہ گھر پر جاتا, بے انتہا گرم ہو جاتا. اگر کوئی چیز مجھ کو اٹھانے میں تکلیف ہوتی محسوس ہوتی فوراً ایسا معلوم ہوتا ہے. فرماتی ہیں کہ ولادت کا وقت قریب آ گیا,
देखा कि ऐसी रोशनी रोशनी मुझको दिखाई गई जिसकी वजह से शाम के महलात को नजर आने लगे, हर चीज हमको स्पष्ट नजर आने लगी और रोशनी की वजह से हर चीज हमको नजर आने लगे। फरमाती है कि इस तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वजह आ चुकी है, जब आपकी विलादत के वजह आ चुकी है, फरमाते हैं कि आपकी विलादत के वजह से पहले अल्लाह ताला ने तमाम मुआवजात करने के बाद फरमाते हैं कि विलादत के वजह से पहले लोगों ने देखा कि विलादत के बाद जो काबतुल्लाह शरीफ का दिन और दिन ये बराबर ठूकता और कहने लगा कि यकीन अल्लाह ताला ने जात की विलादत आसान कर दी है जिसकी वजह से उसको पाक किया जाएगा, जिसकी वजह से याद और उज़्ज़ा को हटा दिया जाएगा, जिसकी वजह से मेरे पास आकर लोग तवाफ करना शुरू कर देंगे, जिसकी वजह से मेरी आकिबत मेरी रौनक रौनक दोबारा अल्लाह ताला ने उसको अता फरमाएगा। बस ये कहता जाता था, झूमता जाता था कि अल्लाह ताला ने इसी जात को पैदा बना दिया है, तमाम लोगों को गुमराही की सलामत से निकालकर नूरानी की हिदायत की तरफ ले आने वाला है। फरमाते हैं हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला कि जिस वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मसादत हुई, मैं उसके बाद काबतुल्लाह हबीब के घर भी जाता तो उसके दर और दीवार से आवाज सुना था, उसके दर और दीवार से आवाज सुना एक खैर की आवाज आती कि यकीनन अल्लाह ताला ने कैसर को पैदा फरमा दिया है, जो जो मुझको पाक करने वाला मुझको मुझको मेरे पास ऐसे लोगों को भेजने वाला जो मेरा तवाब के तवाब है। फरमाते हैं कि ये आवाज सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला ने 3 दिन तक सुनी, 3 दिन तक बताया गया थे कि काबतुल्लाह शरीफ का शरीफ रहा था। वजह क्या थी? वजह यही थी कि काबतुल्लाह शरीफ को इतना नापाक कर दिया गया था कि हर वो और हर दिन का एक वो मैं कर रखा गया था। आप बहुत बड़ी 360 गुण जो होते हैं उसका अगर अंदाजा लगा तो 1 साल के तमाम दिनों के गुण उसमें 200 ज्यादा वो थे, एक था गुस्सा और एक था लाख लाख, ये दो गुण ऐसे थे वो तमाम गुणों में सबसे ज्यादा बड़े माने गए। अब काबतुल्लाह घूम कर ये कह रहा है लाख का उद्दा और इतना तो पाक करने वाली जान आ गई, लोगों को मेरे पास आवाज कराने वाली जान आ गई, तमाम लोगों को गुमराही से निकाल कर तमाम दीन के साथ गुमराह से हटा कर अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार कराने वाली जान आ गई। बस ये तमाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का सादत था। सिद्दना अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु इस बात की तलाशी के लिए आप और तशरीफ लाए, देखा तो अपने बेटे का नाम मोहम्मद रखा। बाद में बताया गया कि हलीमा हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा ने अपने बेटे का नाम मोहम्मद रखा और हजरत अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आपका नाम अहमद। जब विलादत के बाद आदत हो गई तो बताया गया कि मक्का का एक दस्तूर था, एक तरीका था मक्का वालों का कि जब किसी के पास करना तवज्जुद होता तो वह अपने बच्चे को किसी गांव वालों को दे दिया करते थे, वो उनको दूध पिलाया करते थे, 2 साल का जितनी मुद्दत तक वो चाहते बच्चाओं के पास में था। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का सादत हुआ तो
तब तमाम बनो साद के कबीले के लोग मक्का शरीफ का शरीफ आ गए। फरमाते हैं कि उस वक्त बनो साद से आओ रहा होता थे, वहां का बात है ये था कि मन पर भी इंतहा खास सारे पर सारे थे भी इंतहा खास सारे किसी के पास खाने के लिए ना था, किसी के पास कोई चीज नहीं थी नाम जिनके नाम से वो अपनी जिंदगी गुजार सके। फरमाते हैं कि तमाम जमाने के लोग इस इलाके से मक्का आते कि अगर हमको वहां के अमीरजादों के बच्चे मिल जाए उनके परवरिश करने पर उनके अपने पास रखने पर कुछ हमारी याद होता है, हमारी मदद होता है। फरमाते हैं कि तमाम जितने बच्चे थे तमाम लेकर चले गए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुके हुए हैं। इस वजह से आपके बारे में वहां इख्तलाफ करना है। फरमाते हैं कि तमाम लोगों ने सबसे आखिर में आने वाली खातून हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु अन्हा का ध्यान था, जिनकी हालत ये थी कि जब वो अपने घर से निकली तो सवारी हमारे कमजोर कि वो तमाम जमीन वालों के पास थे। जब आई तो आई तो तमाम लोग बच्चों को लेकर चले गए। अब मालूम हुआ कि है कौन है कौन, तो एक बच्चा है जिसके वालिद मादर नहीं है। हजरत अली बिन साबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने ये ख्याल किया, उन्होंने क्या ख्याल किया, हम तो ये कहते हैं कि मौला ने मुअज्जिन ने ख्याल डाल दिया कि वो इस बात का इरादा किया कि हम जब आ चुके हैं तो फिर बात पर साल हालात आ जाए, चलो यही बच्चे को लेकर चलते हैं। हजरत हलीमा सादिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जैसे ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आई और आपके चेहरे अनवर पर से कपड़ा हटाया तो फरमाती हैं कि ऐसा नूरानी चेहरा मैंने आज तक ना देखा। फरमाती हैं कि मैंने बच्चे को ले लिया, लेकर जब जाने लगी जैसे ही सवारी पर आई थी, अब वही सवारी नमाज पर मैं आई थी, वही खच्चर है जिस पर हम आए थे, वही लोग हैं जो के साथ हम आए थे। फरमाती हैं कि सवारी पर आए तो गए, लगाम लेकर आगे बढ़ाने लगे, देखा हमने कि वो जो सवारी नाम था अजीब सी ताकत था, अजीब सी ताकत था, और वो जहां पर था वो बिल्कुल कमजोर लावर और बिल्कुल दुबली पतली नजर आ रही थी। अब हमको ऐसी पाना ऐसी ताकत वाली नजर आने लगी कि जब हमने उसको चलाना शुरू किया तो वो जितने हमसे पहले आते थे अब हम जब जाने लगे तो तमाम एक के बाद एक के बाद एक हर एक सवारी को पाछे करने लगे और तमाम वो औरतें जो उससे पहले आकर बच्चों को लेकर चले गए थे तमाम मेरी तरफ देखती और मुझसे कहती कि हलीमा क्या बात है, जब आ रही थी तो लावर थी, जब आ रही थी तुम्हारी सवारी में ना ताकत थी ना कुव्वत थी, बिल्कुल लावर ऊंटनी का दूध पिया जाता था, बकरियों का दूध पिया जाता था, यही उनकी इज्जत थी। फरमाती है कि जब हम घर आए घर आने के बाद देखा कि हमारी खुद ऊंटनी है, तो ऊंटनी बिल्कुल लावर है, उसके थन बिल्कुल सूखे हुए हैं, ना खून दूध का अंदेशा
और हमको भूख लगना शुरू हो गई। हमने बच्चे को जानवर को बताकर लाकर देसी ही अंदर घर में बैठा। अब जाकर अपने शोर से कहा कि चाहे कुछ अगर दूध निकल सकता है तो ऊंट में से कुछ थोड़ा दूध थोड़ा दे। फरमाती हूं कि मेरे शोर के शोर ऊंटनी के थनों को हाथ लगाना ही था। फरमाते हैं कि उसके थन के दूध से भर गए और वो दूध निथार में लगे। पता के पता घर गया मेरे शोर ने पी लिया, मैंने भी पी लिया। पता के मेरे बच्चों को मैं पिला दिया। उसके बाद फिर मैं बचा हुआ था। मैं बेतहा मुतअज्जिब था कि क्या बात है, इतनी बरकत हमारे घर में कैसे आ गई, कैसे हमारे जानवरों में इतनी कुव्वत आ गई, कहां से हमारे घर में ऐसी बरकत आ गई। मैं समझ गई कि ये और चीज नहीं है बल्कि यही बच्चा है जो चाहे देकर आई है, इसी की वजह से हमारे घर में बरकत है। फरमाती हैं कि ये सिलसिला चलता रहा। जब हमारी बकरियां चरने के लिए जाया करती, हमारे जानवर चरने के लिए जाया करते, तो तमाम कबीले वाले अपने जानवरों को भी ले जाते थे, मगर हमारे जानवर खूब सैर होकर मेल भर कर खा कर आते, तरोताजा होकर आते। लेकिन दूसरे तमाम हमारे महल के जितने लोग थे, जितने कबीले वाले थे, उनके जानवर वैसे ही लाकर था, वैसे ही कमजोर थे। तमाम लोग आपको देखकर मुतअज्जिब हुए, कहे हलीमा आखिर तुम्हारे पास कहां से रिजा आ रही है, आखिर तुम्हारे पास कहां से ऐसी उम्दगी आ रही है कि तुम अपने जानवर को भी पास बुलाना कर रही हो, खुद भी सहराम हो रही हो, अपने जानवर को अपने खानदान को सहराम कर रही हो। फरमाती है जब तमाम लोग आकर उससे पूछने लगे तो मैंने इस बच्चे को बताया और बता कर कहा अगर हमारे घर में खैर बरकत है, अगर हमारे घर में तमाम चीजों में अल्लाह ताला बरकत दे रहा है तो वो कोई और चीज नहीं है बल्कि इस बच्चे की वजह से अल्लाह ताला बरकत दे रहा है। फरमाती है कि इस तरह तमाम सभी वालों ने आकर कहा कि वो बरकत हमको भी दो, वो बरकत हमको भी अता करो। फरमाने लगे ठीक है, जब मेरे जानवर खाने के लिए जाए तो उनके साथ अपने जानवर भी भेज देता, उनके साथ अपने जानवरों को भेज देना। फरमाती है कि जब वो अपने जानवरों को मेरे जानवरों के साथ भेजते तो उनके भी तमाम जानवर सैर होकर। फिर फरमाती है इसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जब बोलना शुरू कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बोलना शुरू करते तो सबसे पहला कलमा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से अल्लाहु अकबर निकला। फरमाती है कि सबसे पहला कलिमा जो हुजूर ने जबान से फरमाया वो अल्लाहु अल्लाह था। फिर फरमाती है कि उसके बाद जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलने के काबिल हुए, थोड़ा बड़े हुए, इस तरह बच्चे आमतौर पर खेलते हैं। फरमाते हैं कि जब मेरे बच्चे खेलते थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाते थे कि आओ हमारे साथ खेलो। फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी किसी के साथ इस तरह नहीं खेले जिस तरह आम बच्चे खेला करते थे। फिर फरमाती हैं कि बाद रिवायत में आया कि जब बच्चे आप खेलने के लिए बुलाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि मैं खेलने के लिए पैदा नहीं किया गया। यही अल्फाज अगर आप देखें तो सैयदना देखते दो साल गुजर गए। अब सैयदना हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर सैयदना आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास आई। देने के लिए देना था उनके उसूल था देने का, लेकिन पर बताया गया कि आपका दिल ना फैल दे और मेरे पास से बता रहे और बताओ। फरमाते हैं कि इसी असना में हुआ कि अल्लाह ताला ने हुजरत देखी, फरमाया कि जब हजरत हलीमा सादिया को आया उतर रहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मक्का में हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला
उस वक्त मक्का का साहब पड़ा हुआ था, अर्ज करने लगी कि यहाँ साहब पड़ा हुआ है, अगर आप इजाजत दें तो कुछ और मुद्दा अपने पास से रचन करो। हजरत आमिना रजीला तआला ने इजाजत दी, फिर आपने कहा बच्चे को अपने घर आए। फरमाते हैं कि कुछ वक्त गुजरा, उसके बाद आप बच्चों के साथ बकरियां चराने के लिए जाए। इसी असना में आपके जो रजाई भाई थे उन्होंने देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चला रहे हैं। उसी असना में तीन ऐसे अशख़ास आए जो बिल्कुल सफ़ेद लिबास पहने हुए हैं, जो तमाम का तमाम नूरानी नूरानियत में डूबे हुए हैं। फरमाते हैं कि उन तीनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उठाए और एक मुकाम पर लिखाए। ले जाने के बाद आपके सामने कुछ चाक किया और कुछ चीज निकाल कर बाहर फेंक दी, फिर आपके सामने को सी दिया गया। फिर ये जैसे ही नजर आपके रजाई भाई ने देखा, हैबत और खौफ के आलम पे आपके नजर आए और वालिद ऐसा रहा कि मीरान मालूम नहीं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या हो रहा है। कोई लोग आए और वो आपको उठाए और आपका सुनना चाहती है। फरमाते हैं कि ये सुनना ही था। हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला के शौहर भागते हुए आए, जैसे ही आकर देखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए, पूछने लगे कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कोई मामला आपके साथ हुआ। इरशाद फरमाया कि हां, तीन लोग आए, मुझको उठाया और मुझको ले जाकर मेरे सामने उठा दिया, कोई चीज मेरे पास से निकाल कर बाहर फेंकी और कोई और मेरे सीने में डाल दिया। ये वाकया हजरत हलीमा सादिया रजी अल्लाह तआला अन्हा को बेहद हैरत में कर दिया। फरमाती हैं कि मालूम नहीं क्या हो रहा है। फौरन फौरन आप और आपके शौहर शौहर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर मक्का है और आपकी वालिदे मोहतरमा को दे दिया। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि आप जो और मुद्दा के लिए रही थी, कहने लगी कि मालूम नहीं कि बच्चे को क्या हो गया है। रिवायत में ये आया है कि मालूम नहीं बच्चे को कोई जीत वगैरह दिखा है, कोई जीत पकड़ लिया है। हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया कि मेरे शहजादे के साथ ऐसा मामला नहीं हो सकता, इसलिए कि जब से वो मेरे शिकवे मुबारक में आए हैं उस वक्त से लेकर विलादत तक मैंने जो वाकयात देखे हैं, इससे मुझको अंदाजा है कि कोई जीव उनके करीब नहीं आ सकता। फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उमर शरीफ आगे बढ़ी। फरमाते हैं कि जब आपकी विलादत के साथ आपकी उमर मुबारक आगे बढ़ी तो हजरत आमिना रजी अल्लाह तआला भी दुनिया से पर्दा फरमा दिया। उसके बाद आपका हमारे शाह के दादा अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु के जिम्मे आई। हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु की परवरिश। हजरत सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु जहां जाते अपने पोते को साथ ले जाते, जहां जाते वहां साथ ले जाते। हत्ता कि एक मर्तबा आप मक्का में मौजूद हुए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पीर को काबर उदा शरीफ को लगा कर बैठे हुए, कुछ लोग आए आकर अनाज के लगे, अरे कुरैश के सरदार अब्दुल मुत्तलिब आप यकीन है कुरैश के सरदार थे, मक्का के आप पानी हैं, मक्का के बहुत अमल है, मक्का की सरपरस्त क्या कर रहे हैं, तमाम चीजें आप तय करते हैं। देखिए मक्का में खाना पड़ा हुआ है, तमाम लोग परेशान हैं, हर कोई कोई पानी के लिए, हर कोई अनाज के लिए परेशान है। कुछ अल्लाह ताला की बारगाह में अपने हाथ को उठा कर दुआ फरमाई। सैयदना अब्दुल मुत्तलिब रजी अल्लाह तआला अन्हु सैयदना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ देखे और अपने हाथों को उठाकर दुआ करने लगे। फरमाते हैं कि आप इधर दुआ कर रहे हैं, इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शहादत की उंगली को उठाकर आसमान की तरफ किया, जैसे ही उंगली का उठाकर आसमान की तरफ करना था अल्लाह ताला ने बारिश से बारिश फरमा दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
करीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक बदल पाए हमारे
देखा था उस बीवी की शादी कि वाकई वो नबी होंगे उनके दोनों शहरों के दरमियान कहने लगा दावत में आओ तो वो बच्चे को छोड़ कर दिया बल्कि उसको लेकर आ गए उसको कैसे भी लेकर आ गए Thank you.